Hello everyone, today I'm going to tell you physiology of vision. So let's start our topic, physiology of vision. For vision we need eye. Okay, हमें देखने के लिए, कोई भी चीज़ देखने के लिए आँख ज़रूरत होती है. तो जो हमारी आईज होती है, जो रेटिना होता है, द रेटिना ऑफ द आई possesses two types of cell. जो रेटिना होता है उसमें two types of cell होती है. I think you all know what are they. They are first one rods, the another one is cones. Okay. Now this rods in human eye has about 10 million rods and 5 million cones are there. Rods are in the periphery and cones are at the center of retina. This rods is involved in dim light vision and this cones are for bright or color light vision. So retina ke andar two types of cell hoti hai, cones or rods. Rods mein in humans eye mein 10 million rods hote hain and 5 million cones hote hain. Rods are present in periphery area whereas cones are present in the center of retina. Rods are involved in the dim light vision and cones are involved in the bright or color light vision. Okay, ab iske liye visual cycle hai eyes ke liye. इस प्रोसेस को समझाने के लिए विजुअल साइकिल है एंड दिस साइकिल इज आल्सो नॉन एज रोडोप्सिन साइकिल. ओके, दिस साइकिल वाज एक्सप्लेन बाय जॉर्ज वॉल. ये साइकिल जॉर्ज वॉल ने एक्सप्लेन की थी और इस साइकिल को हम लोग रोडोप्सिन साइकिल भी बोलते हैं. नाउ व्हाट इज दिस रोडोप्सिन साइकिल, व्हाई दिस साइकिल इज आल्सो नोन एज रोडोप्सिन साइकिल, विल सी नाउ. रोडोप्सिन इज अ कॉन्जुगेटेड प्रोटीन विच इज प्रेजेंट इन रॉड्स एंड व्हाट इट कंसिस्ट ऑफ. This rhodopsin consists of 11 cis retinol and protein opsin. Okay? अब हम visual cycle देखेंगे, कैसे उसको draw करते हैं, हम वो देखते हैं क्या process होती है उसमें. Visual cycle और wall cycle और रोडोप्सिन साइकिल, किसी भी नाम से हो सकती है ये. ओके, लेट्स स्टार्ट दिस विजुअल साइकिल. फॉर स्टार्टिंग रोडोप्सिन, आई टोल्ड यू अर्लियर रोडोप्सिन कंसिस्ट ऑफ 11 cis retinol and opsin. Now the light, जो light है वो आँखों पे पड़ती है. Light means photons. Photons और light ये जब eyes पे पड़ती है तब ये 11 cis retinol कन्वर्ट हो जाएगा ऑल ट्रांस रेटिनॉल में एंड
This all trans retinol is again converted into all trans retinol. ध्यान दें यहाँ AL है और यहाँ OL है. अब ये रेटिनॉल से रेटिनॉल में कन्वर्ट होने के लिए यहाँ पे अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम यूज होता है. एंड नाउ दिस ऑल ट्रांस रेटिनॉल इज कन्वर्टेड इनटू द 11 सिस रेटिनॉल एंड दिस प्रोसेस इज इरिवर्सिबल. And here enzyme is isomerase. Okay. And this 11 cis retinol is again converted into the 11 cis retinal. Okay. And it again combined with opsin and form rhodopsin. When this 11 cis retinol is converted into the 11 cis retinol with the help of alcohol dehydrogenase. यहाँ पे ध्यान दें, यहाँ पे पहले ओ एल बनता है फिर ए एल बनता है. ओके okay? और ऐसे हमारी साइकिल कंप्लीट होती है. When light is exposed to eye, 11 cis retinol is converted into the all trans retinol and this converted into the all trans retinol with the help of alcohol dehydrogenase and this all trans retinol is converted into the 11 cis retinol with the help of alcohol dehydrogenase to 11 cis retinol and is again combined with opsin and form rhodopsin. This cycle is known as visual cycle or rhodopsin cycle. Now we'll see what is dark adaptation time. Dark adaptation time. आपने कई बार देखा होगा मूवीज में, मूवीज थिएटर में जब हम लोग बाहर से अंदर आते हैं तो कुछ समय के लिए हमें कुछ दिखाई नहीं देता है, उसको हम लोग बोलते हैं, वो कुछ समय जो हमें दिखाई नहीं देता उसे हम लोग बोलते हैं डार्क अडेप्टेशन टाइम. आई विल गिव यू द डेफिनेशन. व्हेन अ पर्सन शिफ्ट्स फ्रॉम अ ब्राइट लाइट टू अ डिम लाइट, rhodopsin stores are depleted and vision is impaired. और इसके इसमें रिजल्ट क्या होगा कि हमें कुछ समय के लिए दिखता नहीं है. This results in a temporary blindness. जो कुछ समय के लिए हमें दिखाई नहीं देता है उससे हम लोग कहते हैं डार्क अडेप्टेशन टाइम. ओके थोड़ी देर बाद है ना, कुछ ये जो डार्क अडेप्टेशन टाइम होता है सिर्फ कुछ सेकेंड्स के लिए होता है, कुछ मिली सेकेंड्स के लिए होता है. उसके बाद में रोडोप्सिन अगेन रीसिंथेसाइज हो जाएगा और जो विजन होता है वो हमारा इम्प्रूव हो जाएगा. ठीक है, अब जो ये डार्क अडेप्टेशन टाइम है वो ना इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करता है. मतलब विटामिन ए पे डिपेंड करता है कि एक इंडिविजुअल के अंदर विटामिन ए कितना है. अगर विटामिन ए लो होता है किसी भी इंडिविजुअल के अंदर तो जो डार्क अडेप्टेशन टाइम होगा वो इंक्रीज हो जाएगा. ठीक है, डार्क अडेप्टेशन टाइम इंक्रीज
when a person has low vitamin A level. ठीक है, ये है डार्क एडेप्टेशन टाइम. इसी के अंदर नेक्स्ट टॉपिक है ब्लीचिंग ऑफ रोडोप्सिन. जब लाइट हमारे आईज पे डलती है तो जो कलर ऑफ रोडोप्सिन होता है वो चेंज होता है फ्रॉम रेड टू येलो. और किस प्रोसेस से होता है? वो ब्लीचिंग प्रोसेस से होता है. व्हेन आईज आर एक्सपोज्ड टू लाइट द कलर ऑफ रोडोप्सिन changes from red to yellow by a process known as bleaching. When this processes occur, there are some unstable intermediates have formed. जब ये ब्लीचिंग प्रोसेस अकर इन अ फ्यू मिली सेकेंड्स. एंड जो ये ब्लीचिंग प्रोसेस का जब ये चल रहा होता है तब कुछ इंटरमीडिएट बनते हैं जो अनस्टेबल होते हैं. अनस्टेबल इंटरमीडिएट फॉर्म होते हैं जैसे रोडोप्सिन. ठीक है, रोडोप्सिन कन्वर्ट होएगा किस में? ल्यूमी रोडोप्सिन जो अनस्टेबल है. देन इट कन्वर्टेड इनटू द मेटा रोडोप्सिन वन व्हिच इज आल्सो अनस्टेबल इंटरमीडिएट एंड दिस कन्वर्टेड इनटू द मेटा रोडोप्सिन टू. ये ब्लीचिंग प्रोसेस है कि रोडोप्सिन का ब्लीचिंग कैसे होता है. द नेक्स्ट इज विजुअल कैस्केड एंड साइक्लिक जीएमपी. नेक्स्ट टॉपिक इन दिस इज विजुअल कैस्केड एंड साइक्लिक जीएमपी. सो व्हेन लाइट इज स्ट्राइक आवर रेटिना, a number of biochemical changes takes place and which leads to a membrane hyperpolarization. When light, जब light हमारी eyes पर, हमारे retina पे पड़ती है, तब कुछ biochemical changes होते हैं, जो क्या करती है कि हमारी membrane के अंदर hyperpolarization occur करती है. And this hyperpolarization of the membrane is brought about by the visual cascade involving cyclic GMP. Okay, I think you all know what is this. Cyclic GMP, cyclic guanosine monophosphate. Now I will tell you the cycle of this visual cascade involving cyclic GMP. चलो देखते हैं cycle. जो फोटोन होगा मीन्स लाइट, वो एब्जॉर्ब करेगा कौन? दिस रोडोप्सिन. जब हमारी आंखों पे पड़ता है तब क्या होगा? ये रोडोप्सिन
अब्सॉर्ब करेगा लाइट को, और मेटा रोडोप्सिन 2 प्रोड्यूस करेगा. ओके, और दिस मेटा रोडोप्सिन 2 विल एक्टिवेट द प्रोटीन ट्रांसड्यूसिंग. ये मेटा रोडोप्सिन 2 जो इनएक्टिव है ट्रांसड्यूसिंग प्रोटीन, उसे कन्वर्ट करेगा एक्टिव ट्रांसड्यूसिंग के अंदर. ओके, और ये इन्वॉल्व करेगा एक्सचेंज ऑफ GTP टू GDP, ग्वानोसाइन ट्राइफॉस्फेट टू ग्वानोसाइन डाइफॉस्फेट, एंड दिस एक्टिव ट्रांसड्यूसिन एक्टिवेट्स द साइक्लिक GMP एंड फॉस्फोडाइस्ट्रेस. अभी फॉस्फोडाइस्ट्रेस इनएक्टिव है, दिस ट्रांसड्यूसिन एक्टिव दिस फॉस्फोडाइस्ट्रेस. ट्रांसड्यूसिन इनएक्टिव फॉस्फोडाइस्ट्रेस को एक्टिव फॉस्फोडाइस्ट्रेस में कन्वर्ट कर देगा. ओके, और दिस लीड्स टू 3-5 साइक्लिक GMP टू 5-GMP, एंड दिस एंजाइम डिग्रेड्स साइक्लिक GMP इन द रॉड सेल. ओके, एंड दिस रिजल्ट्स इन हाइपर पोलराइजेशन विच इज एन एक्साइटेटरी रिस्पॉन्स ट्रांसमिटेड थ्रू द न्यूरोन नेटवर्क टू द विजुअल कॉर्टेक्स ऑफ द ब्रेन. ओके, दिस इज विजुअल कैस्केड इन्वॉल्विंग साइक्लिक GMP, एंड इन माय नेक्स्ट वीडियो आई विल टेल यू द कलर विजन. थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो.